क्या सिर्फ 50,000 में एक पावरफुल गेमिंग पीसी मुमकिन है? जी हाँ, आज टेक विद एसआर पे हम बना रहे हैं एक बजट बीस्ट। प्रोसेसर है Ryzen 5 55, गेमिंग के लिए RX 66 प्रोसेसर है Ryzen 5 5500, गेमिंग के लिए RX 60600, 16 GB रैम और फास्ट SSD और कूल लुक के लिए एंटी स्पोर्ट्स कैबिनेट। ये सेटअप 1080p गेमिंग को नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगा। सब्सक्राइब करें टेक विद एसआर को और याद रखिए L2E स्टिल अलाइव। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।